ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है। चिल्ली पाउडर, ये क्या है भैया? गरम मसाला, गरम मसाला, हाँ चिकन मसाला। ये क्या है? ब्लैक पेपर, ब्लैक पेपर, वाइट पेपर। ये टेस्टिंग सॉल्ट है, ये सॉल्ट। एक कॉर्नफ्लोर है।
ఏంటన్నా అది? జింజర్, గార్లిక్, మిర్చి, ఆనియన్, దూరంగా salt, tasting salt, white pepper, black pepper, masala, karam, tomato sauce, green chili sauce, vinegar, soya sauce, done. भाई ग्रेवी मंचूरिया ग्रेवी अंतरा ग्रेवी